हाथ उठाने वाले का हाथ नीचे हो जाएगा। और आज పోయితే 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 तो एवरीबॉडी लाइट बंद हो गया, लाइट बंद हो गया। सब मिलके देखो माताएं भी सहयोग आवाज आ करें। गई है पीछे में, देखो ओमी लाइट आई है, लाइट। सतगुरु में तेरी पसंद, दाता में तेरी पसंद। पूरा खेल लो। अच्छा किया आपने तबले वाले हमारे भगत जी को भी बढ़िया लेके आए। एक बार हम लोग गुजरात में चले गए, मोदी जी भी थे। एक सज्जन एक संत थे हमारे, उनको सोने में तुड़वाया। जब सोने में उनको तुड़वाया तो उनका वजन 140 किलो था। तो तब वहाँ हमने कहा था कि लोग कहते हैं पतला होने का फायदा है, पतला होने का नहीं, मोटा होने का फायदा होता है। 140 किलो में महात्मा तुला, लेकिन उन्होंने एक काम किया, वो सोना एक स्कूल को दे दिया, गरीब बच्चों को अनाथ। तार सूर्य तार था। मैं युधिष्ठिर जी आपको पिछले साल हुआ देता हूँ। आप यहाँ ग्रामीण क्षेत्रों में एजुकेशन पर भी काम, लाइट चली गई और ये काम होते रहने चाहिए। आप एक स्कूल नहीं बना सकते, नो प्रॉब्लम, एक स्कूल आप नहीं बना सकते हैं। अभी जब हम यहाँ दरबार में आए तो हमारे भगत जी जो सिंध से आए हैं, सिंध से, क्योंकि वो पाकिस्तान नहीं कह सकते हैं, झंझट खड़े हो जाएंगे। सिंध से जो आए हैं, आपने बहुत अच्छा महापुरुषों के एक लॉकेट का अनावरण कराया। और मैं कहना चाहता हूँ, आप जब उस धरती में जाएं, एक संदेश हिंदुस्तान का आपने, जो काम बातों से हो सकता है वो काम सारे विश्व में समस्या बनी हुई है। अगर संवाद होगा पिता पुत्र के बीच में, पति पत्नी के बीच में, पड़ोसी पड़ोसी के बीच में, तो बड़ी से बड़ी समस्याओं का समाधान हो सकता है। और कुछ समय आएगा हर समस्या का समाधान। आओ जरा सतगुरु की चौखट पर थोड़ा लगाओ हाजिरी होगा।